प्यारे बच्चों, यह है महिंद्रा ट्रैक्टर। यह भारत की बहुत प्रसिद्ध कंपनी का ट्रैक्टर है। ये महिंद्रा ट्रैक्टर है। ये खेत जोतता है। बच्चों, यह है सोनालिका ट्रैक्टर। यह ट्रैक्टर खेती के लिए तेज और शक्तिशाली माना जाता है। यह सोनालिका ट्रैक्टर है। यह फसल काट रहा है। बच्चों, यह है टाफे ट्रैक्टर। यह ट्रैक्टर कम ईंधन में अच्छा काम करता है। ये टाफे ट्रैक्टर है। ये सामान ले जा रहा है। यह देखो प्यारे बच्चों, एस्कार्ट्स ट्रैक्टर। यह ट्रैक्टर बहुत मजबूत होता है और भारी काम ये आसानी भारी से काम कर देता है। प्यारे बच्चों, यह है जॉन डियर ट्रैक्टर। इसको जॉन डियर ट्रैक्टर कहती है। यह एक विदेशी कंपनी का ट्रैक्टर है। ये जॉन डियर ट्रैक्टर है। ये पानी दे रहा है। बच्चों, यह है न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर। यह ट्रैक्टर नई तकनीक से बना होता है और खेती को आसान न्यू बनाता हॉलैंड ट्रैक्टर है। ये नई तकनीक से काम कर रहा है। बच्चों, यह है कुबोटा ट्रैक्टर। कुबोटा ट्रैक्टर को कुबोटा ट्रैक्टर कहती है। यह छोटा और हल्का ट्रैक्टर होता है। ये छोटे खेत में काम करता है। यह देखो प्यारे बच्चों, पावर ट्रैक ट्रैक्टर। यह ट्रैक्टर मजबूत इंजन के लिए जाना जाता है। यह पावर ट्रैक ट्रैक्टर है। यह भारी सामान खींच रहा है। बच्चों, यह है फार्म ट्रैक ट्रैक्टर। यह ट्रैक्टर खेत के हर काम में उपयोगी होता है। यह फार्म ट्रैक ट्रैक्टर है। यह हर काम करता है। प्यारे बच्चों, यह है स्वराज ट्रैक्टर। यह भारतीय ट्रैक्टर है जो सस्ता और टिकाऊ होता है। यह स्वराज ट्रैक्टर है। यह सस्ता और मजबूत है। बच्चों, यह है इंचर ट्रैक्टर। यह ट्रैक्टर कम खर्च में अच्छा काम करता है। यह कम खर्च में काम करता है। बच्चों, यह है प्रीत ट्रैक्टर। यह ट्रैक्टर खासकर खेती और मशीन चलाने के लिए अच्छा होता है। ट्रैक्टर है। यह मशीन चला रहा है। बच्चों, यह है BST ट्रैक्टर। यह छोटा ट्रैक्टर बाग बगीचे के काम उपयोगी होता है। BST ट्रैक्टर है। यह बाग में काम करता है। बच्चों, यह है हिंदुस्तान ट्रैक्टर। यह भारत का पुराना और भरोसेमंद ट्रैक्टर है। यह हिंदुस्तान ट्रैक्टर है। यह पुराना और भरोसेमंद है। प्यारे बच्चों, यह देखो फोर्स ट्रैक्टर। यह ट्रैक्टर ताकतवर होता है। यह फोर्स ट्रैक्टर है। यह ताकतवर है। बच्चों, यह देखो इंडो फार्म ट्रैक्टर। यह ट्रैक्टर खेती के बड़े कामों में उपयोगी होता है। यह इंडो फार्म ट्रैक्टर है। यह बड़े खेत में काम करता है। यह देखो बच्चों, HMT ट्रैक्टर। यह पुराना लेकिन टिकाऊ ट्रैक्टर माना जाता है। यह HMT ट्रैक्टर है। ये पुराना लेकिन टिकाऊ है।
यह देखो बच्चों एसी ट्रैक्टर, यह ट्रैक्टर आधुनिक तकनीक से बना है। यह एसी ट्रैक्टर है, यह आधुनिक मशीन है। प्यारे बच्चों यह है कैप्टन ट्रैक्टर, यह छोटा ट्रैक्टर बाग और खेतों में काम आता है। ये कैप्टन ट्रैक्टर है, ये छोटे खेत के लिए है। ये छोटे खेत के लिए